डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज जो हम टॉपिक आपकी केमिस्ट्री का चैप्टर नंबर 4 का जो पढ़ रहे हैं, उस टॉपिक का नाम है डिटरमिनेशन और द कैलकुलेशन ऑफ द रेट ऑफ रिएक्शन। हमने इससे पहले ही डिटरमाइन किया है रेट ऑफ द रिएक्शन, मगर उस वक्त हमने ऐसी रिएक्शन की रेट को डिटरमाइन किया है दैट वॉज whose coefficient, co-cytoshimid coefficient was 1. That means the cytoshimid coefficient at that time, cytoshimid coefficient of the reactant A was 1 and the cytoshimid coefficient of the reactant B was 1 also. That means both the cytoshimid coefficients, the cytoshimid coefficients of both the reactants as well as the products were was the same at that time. और उस वक्त हमने क्या देखा है, उस वक्त भी हमने देखा है कि the rate of reaction, उससे पहले कि हम determine करेंगे dear students the rate of the reaction, हमें पहले rate of the reaction की definition पता होनी चाहिए, उसको हमें अपने दिमाग में recall करना चाहिए। What is the rate of the chemical reaction? The rate of the chemical reaction, it is defined as a change in the concentration. It is defined as a change in the concentration of any one of the reactants or the products per unit time. With respect to the rate, it, in other words, we can say decrease or the disappearance in the concentration of the reactants, or the increase or the appearance in the concentration of the products. While the reactants are decreasing at the same time, or meanwhile, the concentration of the products is increasing. Now, in this determination, in this topic, we are taking only the different type of reaction. In this, we are taking the reaction of the type twice A gives thrice B. That means here, the cytoshimid coefficient has only been changed. That means here, the cytoshimid coefficient of the reactant A is 2, and the cytoshimid coefficient of the reactant B here, reactant B is 3. It means that in other words, we can say, according to chemistry, that the two moles or the two molecules of the reactant A are consumed here, are decreased, and the three molecules of the product are here formed or increased here. In this case, let us say, हमें क्या करना है, हमें determine इस वक्त की करनी है the rate of the chemical reaction, जिसको हम aberration के तौर पर denote करते हैं, or means rate of a chemical reaction. Let us say twice A gives thrice B. At time t is equal to 0, at that time the reaction has not, t equal to 0 means at this time, at this stage, the reaction has not still started. That means the reactants have not been consumed into the products. That at that time the concentration A 0 means the concentration of the reactant is at that time the concentration of the product is 0. अभी तो प्रोडक्ट बना ही नहीं, एंड लेट अस से द कंसंट्रेशन ऑफ द रिएक्टेंट इज ए 0 एट दैट टाइम। एट टाइम टी इज इक्वल टू 0, द कंसंट्रेशन ऑफ द रिएक्टेंट ए इज ए 0, एंड एट दैट टाइम द कंसंट्रेशन विल ऑटोमेटिकली, द कंसंट्रेशन ऑफ द प्रोडक्ट विल ऑटोमेटिकली 0, क्योंकि उस वक्त रिएक्शन अभी स्टार्ट ही नहीं हुई है, तो अभी तो रिएक्टेंट कंज्यूम ही नहीं हुए हैं, और प्रोडक्ट कैसे बन जाएंगे, इस वक्त प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन 0 है। नाउ आफ्टर सम टाइम मैथमेटिकली वी से टी इज इक्वल टू टी टाइम, आफ्टर सम टाइम, आफ्टर 10 मिनट्स, 5 मिनट्स, एंड आफ्टर 1 आवर, 2 आवर, जितनी देर रिएक्शन को कंप्लीट करने में, चलिए रिएक्टेंट्स को प्रोडक्ट बनने में टाइम लगेगा, उसको हम टी इज इक्वल टू टी टाइम। After some time, t equal to t, that means the concentration of the A will go from A0 to AT, and the concentration of B product will go from B to B, will go from 0 to BT. 0 to? Dear student, it will go from 0 to BT. And concentration of this reactant A will go from A0 to AT, and that of the B will go to 0 to BT. इसका मतलब ये हुआ कि रिएक्टेंट्स कंज्यूम होते जा रहे हैं, और रिएक्टेंट्स लेस होते जा रहे हैं, और पर जो प्रोडक्ट हमारा है वो इसकी जो कंसंट्रेशन है वो इंक्रीज होती चली जा रही है। इसका मतलब ये हो, लेट वी से इन उस पिछली वाली रिएक्शन में जब हमने जनरल केमिकल रिएक्शन ऑफ द टाइप लिखा था ए गिव्स बी, उस वक्त हमने लिखा था, लेट अस से फॉर द सेक ऑफ सिंपलिसिटी, फॉर द ऑनगोइंग न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स, वी से कंसंट्रेशन को हम डिनोट कर रहे हैं एक्स, जो हमारा जो इंग्लिश लेटर एक्स है उसको हम स्मॉल एक्स के तौर पर डिनोट कर रहे हैं,
एंड उस वक्त हम ये देखेंगे आफ्टर सम टाइम लेट इट विल बी जो भी जो प्रोडक्ट्स की कंसंट्रेशन है वो इनक्रीज होती है, लेट इट विल बी एट दैट टाइम हमने लिखा था एक्स, क्योंकि यहां पर एक्स के बदले में हमने लिखा था ए से ए जीरो से ये डिक्रीज होती चली जाएगी टू टू एक्स, बिकॉज हमने इस वक्त क्या लिखा है, क्यों लिखा है टू एक्स, टू एक्स इसलिए उधर हमने लिखा था एक्स। फॉर एग्जाम्पल यहां पर हम लिखेंगे ए जीरो टू एक्स उस वक्त उस रिएक्शन में वायर ए गिव्स बी, इस वक्त हमने लिखा है इट इट गोज ऑन डिक्रीजिंग क्योंकि हमने माइनस लिखा है, इसका मतलब यह ए जीरो माइनस टू एक्स, क्योंकि हर केमिस्ट्री हर एक केमिकल रिएक्शन का जो हमें कंसंट्रेशन लिखनी पड़ती है वो हम लिखते हैं विद रेस्पेक्ट टू द साइटोस्टोमेटिक कोएफिशिएंट। इसी तरह हमने लिखा है ए टी इज इक्वल टू ए जीरो माइनस एक्स एंड बी टी इज इक्वल टू थ्राइस एक्स, क्योंकि यहां पर जितना ए ए टू मोल्स ऑफ द ए दैट मीन रिएक्टेंट ए टू मोल्स ऑफ द रिएक्टेंट ए आर कंज्यूमिंग दे आर डिक्रीजिंग दे आर डिसअपीयरिंग एंड थ्री मोल्स ऑफ द प्रोडक्ट आर इंक्रीजिंग, और इसके बदले में एक्स के बदले में हमने टू एक्स लिखा है, और इसी तरह यहां पर भी एक्स के बदले में हमने थ्री एक्स लिखा है एंड नाउ वी आर गोइंग टू डिटरमाइन द रेट ऑफ रिएक्शन। लेकिन इस वक्त हम क्या करने जा रहे हैं, इससे पहले कि हम रेट ऑफ द रिएक्शन और रेट ऑफ द रिएक्शन डिटरमाइन करेंगे हमें पता होना चाहिए, हमें ऑलरेडी हमने ऑलरेडी ये डिस्कस किया है रेट ऑफ द रिएक्शन इट इज ऑलवेज इक्वल टू द रेट ऑफ डिसअपीयरेंस ऑफ द रिएक्टेंट और आइदर द रेट ऑफ एफिडेंस किसी भी चाहे आप विद रेस्पेक्ट टू रिएक्टेंट लिखेंगे चाहे विद रेस्पेक्ट टू प्रोडक्ट, अगर किसी भी रिएक्शन में दो एक से ज्यादा रिएक्टेंट्स हो हम किसी भी रिएक्टेंट के रेस्पेक्ट में रेट लिख सकते हैं। यहाँ पर हमें इस जनरल केमिकल टाइप पर जो हमने केमिकल रिएक्शन दिया है स्टूडेंट यहाँ पर हमने सिर्फ रिएक्टेंट ए लिखा है और रिएक्टेंट बी लिखा है, दैट मीन्स द रेट ऑफ द रिएक्शन मीन्स द रेट ऑफ द डिसअपीयरेंस ऑफ द रिएक्टेंट आइदर और द रेट ऑफ द अपीयरेंस ऑफ द प्रोडक्ट, क्योंकि जो जितना रिएक्टेंट डिसअपीयर हो जाएगा उसी के मुताबिक उसकी रेट होगी और या जितना प्रोडक्ट बनेगा उसी के मुताबिक उसकी रेट होगी। इस तरफ हम डियर स्टूडेंट्स लिखते हैं रेट ऑफ द रिएक्शन मीन्स रेट ऑफ द डिसअपीयरेंस ऑफ द रिएक्टेंट और द रेट ऑफ द अपीयरेंस ऑफ द प्रोडक्ट, डिसअपीयरेंस मीन्स डिक्रीज एंड अपीयरेंस मीन्स इंक्रीज, दस द रेट ऑफ पहले हम रेट ऑफ रिएक्शन में लिखेंगे, पहले हमें निकालना क्या है डियर स्टूडेंट्स रेट ऑफ डिसअपीयरेंस ऑफ द रिएक्टेंट, यहाँ पर रिएक्टेंट ए है और उसके बाद हमें निकालना है रेट ऑफ द अपीयरेंस ऑफ द रिएक्टेंट, बोथ मस्ट बी द सेम, जो हमने पहली रिएक्शन ली थी पहले वाले केस में जो रिएक्शन ली थी जो जिसकी हमने डिटरमाइन की थी रेट उस वक्त उनकी रेट निकली थी रेट ऑफ अपीयरेंस एंड द रेट ऑफ डिसअपीयरेंस ऑफ द रिएक्टेंट रिएक्टेंट एज वेल एज रेस्पेक्टिवली, उस वक्त उसकी रेट निकली थी एक्स बाई टी, और इस वक्त यहां पर भी हमें निकलना चाहिए द रेट ऑफ डिसअपीयरेंस और रेट ऑफ अपीयरेंस सेम निकलनी चाहिए, रेट ऑफ डिसअपीयरेंस ऑफ ए हमें पता है इट इज रेट ऑफ डिसअपीयरेंस द चेंज इन द कंसंट्रेशन ऑफ ए जिसको हम मैथमेटिकली लिखते हैं डी बाई डीटा पे, इस वक्त यहां पर हम माइनस लिखते हैं, माइनस क्यों लिखते हैं बिकॉज डिसअपीयरेंस में हम माइनस लिखते हैं और अपीयरेंस में और प्रोडक्ट में अपीयरेंस में हम पॉजिटिव लिखते हैं, इसलिए लिहाज से हमने यहां पर माइनस लिखा है डी बाई डीटा पे, दैट मीन्स वी हैव टू डिटरमाइन द डी बाई डीटा पे रेट ऑफ डिसअपीयरेंस ए मीन्स डी बाई डीटा ऑफ ए मीन्स माइनस के होगा माइनस ही अगर लिखते हैं डी बाई डी टी मीन्स फाइनल कंसंट्रेशन माइनस इंसेंट कंसंट्रेशन फाइनल टाइम फाइनल कंसंट्रेशन क्या है ए टी इंसेंट कंसंट्रेशन क्या है ए जीरो ए टी माइनस ए जीरो फाइनल टाइम माइनस इंसेंट टाइम ए टी माइनस ए जीरो ए टी के बदले में हमने क्या लिखा है ए जीरो माइनस टू एक्स, जिस तरह हमने पिछली वाली रिएक्शन में लिखा था यहां पर सिर्फ एक डिफरेंस है डियर स्टूडेंट्स यहां पर एक्स के बदले में टू एक्स बिकॉज टू मोल्स ऑफ द रिएक्टेंट्स आर डिसअपीयरिंग एंड थ्री मोल्स ऑफ द प्रोडक्ट्स आर फॉलोइंग एंड सो वी आर गोइंग टू राइट हियर दैट मींस ए टी के बदले में हमने लिखा ए जीरो माइनस टू एक्स इज द मैथमेटिकल इक्वेशन एंड ए जीरो तो ऐसा ही रहेगा टी माइनस जीरो दैट इज इक्वल टू टी ए जीरो ए जीरो कैंसिल हो जाएगा एक पॉजिटिव है एक नेगेटिव है दैट मीन्स वी आर हियर माइनस माइनस टाइम्स टू एक्स बाई टी यहाँ पर रेट निकली है माइनस टाइम्स टू एक्स पी माइनस माइनस हो गया प्लस इज द रेट रेट ऑफ डिसअपीयरेंस ऑफ ए निकला है टू एक्स डिवाइड बाई थ्री, नाउ वी आर गोइंग टू डिस्कस द रेट ऑफ अपीयरेंस ऑफ द ऑफ दिस बोथ मस्ट बी सेम, दिस इज द रेट ऑफ डिटरमिनेशन ऑफ द रेट ऑफ द रिएक्शन रेट ऑफ डिसअपीयरेंस ऑफ बी उस वक्त हम पॉजिटिव लिखते हैं दैट मीन्स चेंज इन द कंसंट्रेशन ऑफ बी चेंज इन द कंसंट्रेशन ऑफ प्रोडक्ट के बदले में बी है दैट इज वी हैव टू डिटरमाइन द रेट ऑफ रेट ऑफ प्रोडक्ट बी दैट मीन्स डी बाई डी टी ऑफ बी
दैट मीन रेट ऑफ चेंज ऑफ बी डी बाई डी टी के बदले हम डेल्टा भी लिख सकते हैं, नो प्रॉब्लम है। जैसे कि कहीं कहीं पर डेल्टा भी लिखा है, कहीं पर डी बाई डी टी भी लिखा है, यह आपकी मर्जी है। दैट मीन दिस इज वी टी माइनस जीरो फाइनल माइनस इनशा दैट मीन डी माइनस जीरो और वी टी के बदले में हम इधर वैल्यू देख सकते हैं थ्री एक्स माइनस जीरो थ्री एक्स टी माइनस जीरो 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 का कोई वैल्यू नहीं है, दैट इज थ्री एक्स वैल्यू। यहाँ पर हम लिखेंगे अब हमने यहाँ पर जाना है अपने हम यहाँ पर हमने रियलाइज किया है कि रेट ऑफ डिसअपीयरेंस ऑफ के जो रिटर्न थे वो निकला है 3x 2x by 3 एंड द रेट ऑफ अपीयरेंस ऑफ द बी ये निकला है 3x by 3 बट द रेट्स मस्ट बी द सेम, रेट ऑफ अपीयरेंस एंड डिसअपीयरेंस मस्ट बी द सेम। हमें पता है हमें इसलिए निकालना है रेट ऑफ रिएक्शन, रेट ऑफ रिएक्शन हमें ऑलरेडी पता है, दैट मीन रेट ऑफ चेंज ऑफ एनी वन ऑफ द रिएक्टेंट्स और द रेट ऑफ चेंज ऑफ एनी वन ऑफ द प्रोडक्ट। इन अदर वर्ड्स वी कैन से रेट ऑफ डिक्रीज ऑफ द डिफरेंस डिसअपीयरेंस ऑफ द रिएक्टेंट्स और इन अदर वर्ड्स से वी कैन से द रेट ऑफ अपीयरेंस ऑफ द प्रोडक्ट बी। एंड हियर वी आर गोइंग टू राइट इन दिस टाइप ऑफ रिएक्शन, जहां पर ऐसी टाइप के केमिकल रिएक्शंस हो जिसका साइटोसोमेटिक कोएफिशिएंट अदर देन 1 हो, जो साइटोसोमेटिक रिएक्शंस हो, साइटोसोमेटिक रिएक्शंस हम फिर दोहराते हैं, ऐसे केमिकल रिएक्शंस को हम बोलते हैं जिनका साइटोसोमेटिक कोएफिशिएंट दैट मींस कोएफिशिएंट ऑफ द रिएक्टेंट्स और अदर देन 1। दैट हियर द रेट ऑफ डी बाई डी टी हम लिखते हैं -1/2 -1/2 -2 माइनस ही है 1/2 ऑफ डी बाई डी टी एंड इज इक्वल टू 1/3। ये 1/2 और 1/dt ये क्यों आया है, क्योंकि हमें रेट सेम करनी है। यहाँ पर रेट एक निकली है और यहाँ पर रेट दूसरी निकली है, यहाँ पर 2x / t निकली है, यहाँ पर 3। इस रेट को सेम बनाने के लिए एज पर द डेफिनेशन ऑफ द केमिकल रिएक्शन ये सेम निकालने के लिए हम इसके रेट ऑफ द रिएक्शन के रेट ऑफ द डिसअपीयरेंस और रेट ऑफ द जब हम रेट ऑफ रिएक्शन का नाम बोलते हैं तो अब बचो डियर स्टूडेंट्स आपको ये ध्यान में रखना चाहिए, इट मींस द रेट ऑफ रिएक्शन डिसअपीयरेंस ऑफ द रिएक्टेंट्स एंड द रेट ऑफ अपीयरेंस ऑफ द रिएक्टेंट्स, दैट मींस इट मस्ट बी द सेम, इट बोथ मस्ट बी द सेम, इट मस्ट बी एक्स बाय टी। दैट इन ऑर्डर टू मेक इट सेम वी डिवाइड दिस रेट ऑफ रिएक्शन, इसको जो साइटोसोमेटिक कोएफिशिएंट है इसको इसके अपने ही साइटोसोमेटिक कोएफिशिएंट से हम डिवाइड करते हैं, इसलिए इसको मैंने 2 से डिवाइड किया है, इसको मैंने 3 से डिवाइड, यहाँ पर मैंने इसको 2 से डिवाइड किया है, इसको मैंने अपने ही साइटोसोमेटिक कोएफिशिएंट से डिवाइड किया है, 2/2 ये कैंसिल होता है, 3/3 कैंसिल होता है और ये भी x/t इज इक्वल टू x/t, दैट मींस द रेट ऑफ अपीयरेंस एंड द रेट ऑफ द डिसअपीयरेंस ऑफ द केमिकल रिएक्शन ऑलवेज सेम, इट्स बोथ आर x/t, बोथ आर x/t और इस तरह हमने लिखा है x/t रेट ऑफ अपीयरेंस रेट ऑफ डिसअपीयरेंस ऑफ द रिएक्टेंट is equal to the rate of appearance, that is this is always equal to this, this is always equal to this, appearance bhi x/t nikla hai aur disappearance bhi x/t nikla hai, that is in general we can write is that the type ke chemical reaction mein jahan par saturation coefficient 1/2 and other than 1 hai us waqt hum iske hi apne hi coefficient se divide karte hain aur us waqt hum rate likhte hain 1/2 इसके कोएफिशिएंट से 1/2 यहाँ पर कोएफिशिएंट है 1/2 इंटू डी बाई डी टी ऑफ ए 1/3 इंटू डी बाई डी टी ऑफ ए बोथ निकले हैं x/t। हेंस वी से दैट इन केस ऑफ द रेट ऑफ रिएक्शन अपीयरेंस और डिसअपीयरेंस में इंपॉर्टेंट नहीं है कि दैट द कोएफिशिएंट दैट मींस द कोएफिशिएंट्स मस्ट बी डिवाइड, दे मस्ट बी द सेम, इन केस ऑफ द रेट ऑफ रिएक्शन दे मस्ट बी द सेम, दैट हेंस द रेट ऑफ रिएक्शन इज सेम in the disappearance and the appearance of reaction. In other words, we can say the rate of disappearance or the rate of appearance of the chemical reaction must be is always same. That is all for today. Till then, Khuda Hafiz.